पेज नंबर 48, हाउ मच इज अ सेंटीमीटर, cm, सेंटीमीटर का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है, सेंटीमीटर का फुल फॉर्म क्या होता है, सेंटीमीटर है वो फुल फॉर्म है और शॉर्ट फॉर्म क्या है, cm, c means centi, n means meter, सेंटीमीटर, ओके। सेंटीमीटर कब यूज करते हैं, मैंने पहले कह दिया था आपको, वेन एवर वी वॉन्ट टू मेजर स्मॉल लेंथ देन वी यूज सेंटीमीटर, वेन एवर यू वॉन्ट टू मेजर स्मॉल लेंथ देन नॉर्मली वी आर यूजिंग सेंटीमीटर, इज दैट क्लियर। सो हियर स्केल इज गिवन टू यू, स्केल इज गिवन टू यू, लेट मी हाईलाइट, your scale is given to you, you can see scale here, this is a scale only, okay, and different pictures are given like crocodile, mastic, leaf, tube and one crayon color is given, okay, so let us measure all this now. See, from here to here it is 1 centimeter, okay, from here to here it is 1 centimeter, again this is 1 centimeter, so 2 centimeter, here 3 centimeter, so if you see the crocodile, crocodile starting point is here and ending point is here, so now you count all the lines which comes between these two ends, so you will find 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yes. Yes, Krishab, please answer me. Sir, aapka video band hai. Video band hai, par awaaz to meri aa rahi na. Aapko screen dikhai de rahi na sabko. So crocodile start counting 1 2 3, okay, let me add 1, this is 2, this is 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, how many lines are there, 13 lines are there, just keep in mind, don't write, सिर्फ दिमाग में रखो, ओके। मूविंग टू नेक्स्ट, यू कैन सी मैस्टिक, हियर मैस्टिक इज गिवन, नाउ सी मैस्टिक स्टार्ट फ्रॉम हियर, ओके, मैस्टिक स्टार्ट फ्रॉम हियर, सो यू हैव टू काउंट फ्रॉम देयर ओनली, सो दिस इज फ्रॉम हियर टू हियर इट इज 1, डोंट काउंट दिस, दिस इज 0 नॉर्मली, 0, ओके, 1 2 3 and 4, so mastic is 4 centimeter long, mastic is 4 centimeter long, don't write Ara, just pay attention, don't write. Then we have leaf is there, okay, leaf, so see the leaf, this is 0, okay, this is 0, here it is 1 2 3 and 4, so leaf is 4 centimeter long, leaf is 4 centimeter long, don't write anything, just pay attention, niche likhna jo bhi likhna hai, theek hai, cube 1 centimeter and this crayon color starts from here, ends here, so zero, this is 0, 1, 2, 3, 4, 5,
6 and 7. So crayon is 7 centimeter. Is that clear? Okay. Now some questions are given here. Let us answer that questions. See, the first question is, the mastic is 4 centimeter long. The mastic is 4 centimeter long. Is it right? Yes. 1, 2, 3, 4. Kuch nahi karna isme. Second, the dice is 1 centimeter from every side. And this dice, the die is 1 centimeter. ओके कुछ भी लिखना है इसमें चलो द लिजर्ड इज 13 सेंटीमीटर लॉन्ग ओके दिस इज नॉट अ क्रोकोडाइल सॉरी बट इट लुक्स लाइक क्रोकोडाइल इन द पिक्चर इट लुक्स लाइक क्रोकोडाइल बट इट इज नॉट अ क्रोकोडाइल इट इज अ लिजर्ड छिपकली है ये सो द लिजर्ड इज 13 सेंटीमीटर लॉन्ग कैसे 13 सेंटीमीटर हुआ आपको पता चला ना चलो वापिस बताता हूँ स्टार्ट फ्रॉम हियर एंड एंड्स हियर सो यू हैव टू काउंट ऑल द लाइंस विच फॉल्स बिटवीन दिस टू एंड पॉइंट्स सो स्टार्टिंग फ्रॉम हियर दिस इज 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, 11, 12, and 13. So, lizard is 13 centimeter long. Alright, chalo. Ab diya hai aapko blank dikha hai. Diya dekho. Next. Yahan pe blank diya ho dekho yala. The leaf is 10 centimeter long. Who will answer? The leaf is 10 centimeter long. Leaf कितने centimeter long है? Raise your hand if you know the answer. Yes, ox. 5. Leaf is 5 centimeter? No. Count again. Yes, Brishti. Four centimeter long. 4 centimeter long. Correct. देखो बेटा, अक्ष कैसे 4 centimeter हुआ देखो. This is the leaf. So don't count this line. आपने ये लाइन गिनी होगी. हाँ? आपने ये वाली लाइन गिनी होगी. ये लाइन को आपको काउंट नहीं करना ये लाइन को मत गिनो ये जीरो होता है ईयर टू ईयर इट इज 1 सो दिस इज 1 देन 2 3 एंड 4 ओके नॉर्मली बच्चे क्या करते हैं यहां से गिनते हैं 1 2 3 4 5 दिस इज रॉन्ग This is totally wrong. You have to start from 0. You have to start from 0. Okay. So this is 4 centimeter long. 1, 2, 3, 4. So write down 4 centimeter here. Write down 4 centimeter. Write here 4. लिखो पेंसिल से मेरे साथ साथ लिखते जाना है ओके नेक्स्ट आंसर आई वांट फ्रॉम कर्णिका पटेल कर्णिका पटेल नेक्स्ट आंसर आप दोगे द वैक्स कलर इज 10 सेंटीमीटर लॉन्ग यस कर्णिका What?
7. ओके राइट, चलो देखते हैं कैसे 7 हुआ. सी वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन. राइट बेटा, योर आंसर इज राइट कनिका, वेरी गुड. सो राइट डाउन 7 सेंटीमीटर, राइट डाउन 7 ईयर, राइट 7. प्लीज म्यूट योर सेल्फ कनिका एंड लुक प्रिया, म्यूट योर सेल्फ. जैसे आपने आंसर दे दिया अपने आप म्यूट कर लो. कनिका म्यूट योर सेल्फ. ओके द लास्ट क्वेश्चन. नाउ लुक एट द स्केल दैट यू फाइंड इन अ ज्योमेट्रिकल बॉक्स. हाउ मैनी सेंटीमीटर डज इट हैव. अपना अपना स्केल निकाल दो. टेक आउट योर स्केल फ्रॉम योर ज्योमेट्री बॉक्स फास्ट. टेक आउट योर स्केल फ्रॉम ज्योमेट्री बॉक्स. नाउ यू चेक योर स्केल. द नंबर्स आर रिटन. ओके, सेंटीमीटर नंबर्स आर रिटन देयर ऑन द वन साइड. टेल मी टिल विच नंबर इट इज गिवन. आपके पास जो स्केल है उसमें कौन से नंबर तक दिया हुआ है. हेतव, ओके रशि, यू आंसर मी. You will have till 15, till 1515. So write down 1515 centimeter here. Okay, if you have big scale, then it will show till 30 centimeter. But in geometry box, the scale which you are having, that normally it has till 1515 centimeter. Completed. All right. Moving to page number 49. Take out page number 49. Okay. The small scale that you mostly use in school is like this one. Okay. आपके पास जो scale होगा अपने compass box में ये ऐसा होगा. सबके पास ऐसा स्केल होगा, ऐसा ये वाला दिखा है ना. आपके पास ऐसा स्केल है ना सबके पास. हाँ सी, जीरो यहाँ पे भी देखो, जीरो से शुरू हुआ. जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन. ओके नाउ यूजिंग दिस स्केल यू हैव टू मेजर द ऑब्जेक्ट गिवन हियर. सी द फर्स्ट इज गिवन नेल. यू कैन सी योर नेल. ये नेल दी गई है खिली. कितने सेंटीमीटर है? 4 सेंटीमीटर, राइट? बिकॉज सी स्टार्टिंग फ्रॉम हियर एंड यहाँ पे खत्म हो रही है, तो यहाँ पे क्या आया? 4 सेंटीमीटर. ओके देन द नेक्स्ट ऑब्जेक्ट इज 3 सेंटीमीटर. दिस इज 3 सेंटीमीटर, दिस इज 2 सेंटीमीटर एंड दिस इज 1 सेंटीमीटर. ऑल राइट, हाँ अंडरस्टूड. ओके चलो आगे बढ़ते. इज इट इजियर टू स्टार्ट मेजरिंग फ्रॉम जीरो मार्क. Look at the things drawn near the scale and find out their length. चलो अब हम इसके आंसर देते हैं. What are the little lines on the scale used for? You can see small line here.
यू कैन सी यर स्मॉल स्मॉल लाइन्स, ये आपको स्मॉल स्मॉल लाइन दिखाई दे रही है, छोटी छोटी लाइन दिखाई दे रही है बीच में. सो दिस स्मॉल स्मॉल लाइन इज मिलीमीटर. वॉट? मिलीमीटर. सो फ्रॉम जीरो टू वन यू विल हैव टेन लाइन्स. फ्रॉम आप जीरो से वन के बीच में काउंट करोगे तो टोटल टेन लाइन्स होगी. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन. ओके. सो वन सेंटीमीटर, दिस इज वन सेंटीमीटर इज इक्वल टू टेन एम एम, टेन मिलीमीटर. ओके, बिकॉज दिस इज वन सेंटीमीटर. नाउ इन वन सेंटीमीटर यू हैव टेन लाइन्स. In 1 centimeter, you have 10 lines, and this small lines stands for mm. That's why 1 centimeter is equal to 10 millimeter. Okay? So, what are the little lines on the scale used for? So, write down stands for mm. Yahan pe answer likho aap. mm, mm means millimeter. Write down this. जो आपको छोटी छोटी लाइन दिखाई दे रही है वो मिलीमीटर है. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. लुक फॉर द थिंग्स दैट आर अबाउट 10 सेंटीमीटर लॉन्ग. दस सेंटीमीटर लंबी आपके आसपास कोई चीज है जिसकी लेंथ 10 सेंटीमीटर हो, वैसी चीज का नाम लिखना है. ओके, यहाँ पे क्या लिखा देखो. व्हाट इज रिटन हियर? लुक फॉर द थिंग्स दैट आर अबाउट 10 सेंटीमीटर लॉन्ग. आपके आसपास देखो कि 10 सेंटीमीटर लॉन्ग कौन सी ऑब्जेक्ट है आपके आसपास. 10 सेंटीमीटर अबाउट मतलब एग्जैक्ट नहीं, आसपास. 10 सेंटीमीटर जितना कोई ऑब्जेक्ट है आपके आसपास चेक करो. ऐसा ऑब्जेक्ट आपको देखना आजू बाजू किच या जिसकी लेंथ 10 सेंटीमीटर हो. योर मोबाइल फोन, आपके पास जो मोबाइल है ना वो 10 सेंटीमीटर जितना ही होगा. ओके, सो राइट डाउन योर मोबाइल. मोबाइल फोन बिटवीन जीरो सॉरी बिटवीन 10 एंड 20 सेंटीमीटर लॉन्ग. ऐसा ऑब्जेक्ट का नाम लिखो. राइट डाउन द ऑब्जेक्ट नेम विच इज 10 टू 20 सेंटीमीटर लॉन्ग, जिसकी लंबाई 10 से 20 सेंटीमीटर लंबी हो. वो 15 भी हो सकती है, 16 भी हो सकती है, 17 भी हो सकती है. ठीक है, ऐसा ऑब्जेक्ट का नाम आपको यहाँ पे लिखना है. नोटबुक, राइट डाउन माय नोटबुक. आपकी नोटबुक चेक करना छोटी वाली, वो इतनी लंबी होगी. लेस देन वन सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर से भी छोटी ऐसी ऑब्जेक्ट, एक सेंटीमीटर से छोटी हो जिसकी लेंथ वन सेंटीमीटर से भी कम हो, ऐसा ऑब्जेक्ट
ऐसी कोई भी चीज। कौन सा होगा बताओ, सोचो। ऐसा ऑब्जेक्ट का नाम लिखो जिसकी लेंथ 1 सेंटीमीटर से भी कम हो, या कुछ भी हो सकता है, एनिमल भी, इंसेक्ट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। थिंक कीबोर्ड कीस, राइट डाउन कीबोर्ड कीस। जो कीबोर्ड होता है माउस, हमारा कीबोर्ड होता है कंप्यूटर का, उसकी जो की होती है ना वो 1 सेंटीमीटर से भी छोटी होती है, ठीक है। कंप्लीट दिस फास्ट, ये लिख दो फटाफट। राइट फास्ट। ओके ओके नाउ योर स्पेस इज गिवन, सी हियर, ड्रॉ सम ऑफ देम हियर। यहाँ पे आपको ड्रॉ करना है जो भी ऑब्जेक्ट आपने ऊपर लिखा था, नोटबुक, देन यू रोट कीबोर्ड की, ओके, दैट यू हैव टू ड्रॉ हियर, मोबाइल। यहाँ पे आपको ड्रॉ करना है, चाहे आप कुछ भी ड्रॉ कर सकते हो। यहाँ पर जो भी हमने ऊपर जो चीज़ें लिखी थी ना, मोबाइल लिखा था फर्स्ट में, सेकंड में नोटबुक लिखा था, इन थर्ड वन वी रोट कीबोर्ड कीस, तो इन तीनों में से आपको कोई भी चीज़ यहाँ पे ड्रॉ करनी है। सो दिस इज योर होमवर्क, दिस इज योर होमवर्क। यहाँ पे आपको कोई भी ऑब्जेक्ट ड्रॉ करना है, इज दैट क्लियर? चलो।